Hello everyone, welcome once again, and this is the lecture number 4, and we have covered 46 questions in the last videos. So the first question is of today, that is question number 47, with reference to the Indian Parliament, which one of the following is not correct? Options are this. So we will be starting from the option D. No money bill can be introduced except on the recommendation of President. Bilkul sahi baat hai. सो ये बात गलत नहीं है. हमें कौन सी बात पकड़नी है, गलत बात पकड़नी है. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है, विच स्टेटमेंट इज रॉन्ग. ऑप्शन डी कैन नॉट बी द आंसर. फाइनेंस बिल इज रिक्वायर्ड फॉर प्रपोजिंग न्यू टैक्सेस बट नो एडिशनल बिल ऑब्लिक एक्ट इज रिक्वायर्ड फॉर मेकिंग चेंजेस इन द रेट्स ऑफ टैक्सेस विच आर ऑलरेडी अंडर ऑपरेशन. बिल्कुल सही बात है, ये बात गलत नहीं हो सकती. No money shall be withdrawn from the consolidated fund of India except under the appropriation made by the appropriation act. बिल्कुल सही बात है. No money can be withdrawn. ये बात भी गलत नहीं हुई. Appropriation bill must be passed by both. Here the word is both. House of the Parliament before it can be enacted into the law. It can be. It is not like that. ठीक है, लोकसभा ने पास कर दिया तो ये बन जाएगा. ठीक है, राज्यसभा के पास पावर नहीं होती है. तो ऑप्शन इज ए. नेक्स्ट इज विच वन ऑफ द फॉलोइंग आर्टिकल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन सेज दैट एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ द एवरी स्टेट शैल बी सो एक्सरसाइज्ड एज नॉट टू इम्पीड और प्रिजुडाइज द एक्सरसाइज ऑफ द एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ द यूनियन. दिस इज आर्टिकल नंबर 257. दिस गिव्स द एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ एवरी स्टेट. ठीक है, आर्टिकल 258 की स्टेट जो है, यूनियन जो है, सेंटर को कोई भी एडवाइस, परामर्श, सलाह दे सकता है. 55 अगेन इंटरनल डिस्टर्बेंसेज एंड आर्टिकल 358 इंटरनल, आर्टिकल 355 एक्सटर्नल एग्रेशन एंड इंटरनल डिस्टर्बेंस एंड आर्टिकल 358 दैट इज द लास्ट, दैट इज 358. इट इज़ फॉर द सस्पेंशन ऑफ द फंडामेंटल राइट, दैट इज आर्टिकल नंबर 19. फ्रीडम ऑफ राइट जो है उसको, सॉरी, राइट टू फ्रीडम को ये सस्पेंड कर देगा ड्यूरिंग एमरजेंसी. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49. अगेन द लिस्ट ऑफ आर्टिकल्स इज गिवन एंड द प्रोविजंस आर देयर. आर्टिकल 17 अनटचेबिलिटी, डी इज टू 3. आर्टिकल 5 इज राइट टू इक्वालिटी, देयर शैल बी इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी ऑफ, दैट इज आर्टिकल नंबर 15. State shall not discriminate against any citizen based on that. A is to 2, ठीक है, A is to 2, B is to 4, A is to 2, B is to 4, option A, ठीक है, and C is to 1, and D is to 3, alright. Next, 50th question, which was the following article of Indian says that no child below the age is of 14 years shall be employed to the work in any factory or mine or engaged in any other hazardous employment. Article 24, ठीक है, simple, it's a fundamental right. Question number 51, part 9 of the Indian Constitution provisions for the panchayat, बिल्कुल ठीक बात है, was inserted by the Constitution Act 1992. 9 part or amendment कौन सी थी, 73rd, and 9 Part A, Constitutional Amendment number 74th in 1992 or 1993, 1992 ही होगा शायद. Article 243, 74th Part 9, Municipalities, 73rd Part 9 for Panchayats. ठीक है, तो option C, both statements are correct. Next, Article 371A to 371I were inserted in the Constitution of India to meet religion demands of Nagaland, Assam, Manipur, Andhra Pradesh, Sikkim, Mizoram, Arunachal Pradesh and Goa. बिल्कुल ठीक बात है. Next, Constitution of India and the United States of America have dual policy but single citizenship. बिल्कुल गलत है, इंडिया की सिंगल है लेकिन United States of America, USA की dual citizenship है. तो option second statement is wrong. Naturalized citizen of India can never be deprived of his citizenship. No, he can be deprived if he has obtained the Indian citizenship by fraud. यदि किसी ने fraud करके Indian citizenship ले ली है, तो उसकी citizenship को हम
को हम नहीं सरकार छीन सकती है, ठीक है? तो ऑप्शन थर्ड इज ऑल्सो रॉन्ग. सो वी आर लेफ्ट विद ओनली फर्स्ट स्टेटमेंट, दैट इज ऑप्शन डी, स्टेटमेंट वन ओनली. नेक्स्ट क्वेश्चन 53. द 98th अमेंडमेंट एक्ट इज रिलेटेड टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द नेशनल जुडिशियल कमीशन, ऑप्शन बी. ठीक है, इट्स ए डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन. एंड क्वेश्चन नंबर 54. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हैज 40 पार्ट्स. नो, इट हैज़ 24 पार्ट्स. ठीक है, 24 पार्ट्स, इतने आर्टिकल्स. ठीक है, ये आर्टिकल है, ये पार्ट्स हैं और 12 शेड्यूल्स हैं. 390 आर्टिकल, ये भी गलत है, ये फर्स्ट भी गलत है. 9th, 10th, 11th, 12th शेड्यूल्स वर एडिड टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बाय द कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट. बिल्कुल ठीक है, एड किए गए हैं. तो ऑप्शन थ्री, दैट इज स्टेटमेंट थ्री इज करेक्ट, ऑप्शन सी. क्वेश्चन नंबर 55. व्हाट डज 104 अमेंडमेंट बिल रिलेटेड टू व्हाट. 104 अमेंडमेंट किससे रिलेटेड थी. प्रोवाइडिंग कोटा टू द स्पेशल, टू द सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस इन प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस. ठीक है, 104 इज रिलेटेड टू द प्रोवाइडिंग कोटा टू द वीकर सेक्शन सोशली एंड एजुकेशनली. नेक्स्ट क्वेश्चन 56. विच वन अमंग द फॉलोइंग कमीशन वॉज सेट अप इन द पर्सुएंस ऑफ द डेफिनेट प्रोविजंस अंडर द आर्टिकल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, दैट इज इलेक्शन कमीशन, बिकॉज इट हैज़ टू कंडक्ट द इलेक्शन. ठीक है, इट हैज़ टू डायरेक्ट द इलेक्शंस, ऑल दीज थिंग्स. सो इलेक्शन कमीशन द राइट आंसर. 57th. विच ऑफ द फॉलोइंग कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली एक्ट की हाउस के किसी भी सेशन के अंदर द मैक्सिमम स्ट्रेंथ इज 15%. ये कब किस अमेंडमेंट से होता है, ये होता है 91st अमेंडमेंट से. ठीक है, कि 15% से ज़्यादा मेंबर क्या नहीं हो सकते, कैबिनेट मिनिस्टर्स नहीं हो सकते उस सेशन के अंदर, उस हाउस के अंदर, चाहे वो एमएलए हो या फिर एमपी हो. ठीक है, 15% ऑफ द टोटल स्ट्रेंथ कैबिनेट मिनिस्टर होंगे, उससे ज़्यादा नहीं हो सकते. सो ऑप्शन ए. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग is oblique are included in DPSP. Prohibition of tariff traffic in human beings and forced labor. No, it is a article number 24, that is a fundamental right, so it cannot be DPSP. Next, prohibition of consumption except for medical purpose of intoxicating drinks and of other drugs which are injurious to health. This is DPSP. ठीक है, कौन सी, article number 47. आर्टिकल 47, शो मी द हेवन. इंसान को हेवन मतलब स्वर्ग कब दिखता है, जब वो नशा करता है. ठीक है, तो सेकंड स्टेटमेंट इज करेक्ट, ऑप्शन बी इज देयर. नेक्स्ट 59. विच शेड्यूल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कंटेन स्पेशल प्रोविजन ऑफ फॉर द एडमिनिस्ट्रेशन एंड कंट्रोल ऑफ शेड्यूल एरिया इन सेवरल स्टेट्स. विच, बताओ, सेवरल स्टेट शेड्यूल एरिया, दैट इज शेड्यूल नंबर 5, बी ऑप्शन. ठीक है, छठा, नॉट छठा, 60th. अंडर विच वन ऑफ द फॉलोइंग कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट फोर लैंग्वेज किस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से ऐड की गई थी, जो कि 8th शेड्यूल के अंदर था, दैट इज 92nd. 92nd अमेंडमेंट एक्ट ने जोड़ दी थी फोर लैंग्वेज. ठीक है, 61st. विद रेफरेंस टू द यूनियन गवर्नमेंट कंसिडर द फॉलोइंग, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया प्रोवाइड्स दैट द कैबिनेट मिनिस्टर शैल बी कंपल्सरी बी ए सिटिंग मेंबर ऑफ लोकसभा. नो, ही कैन बी द मेंबर ऑफ राज्यसभा टू. सो फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग. द यूनियन कैबिनेट सेक्रेटरीट ऑपरेट्स अंडर द डायरेक्शन ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर. नो, इट, द कैबिनेट सेक्रेटरीट डायरेक्टली वर्क्स और ऑपरेट्स अंडर PMO, दैट इज प्राइम मिनिस्टर ऑफिस. ठीक है, ना कि पार्लियामेंट्री कमेटी के. सो दोनों स्टेटमेंट गलत है, ऑप्शन डी, नाइदर वन नाइदर टू. द लास्ट स्लाइड ऑफ टुडे. विच वन ऑफ द फॉलोइंग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट स्टेट्स दैट द टोटल नंबर ऑफ 15% से ज़्यादा नहीं हो सकती, कौन से होते हैं, 91st से, हमें अभी पढ़ा था. नेक्स्ट, विद रेफरेंस टू द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया विद रेफरेंस कंसिडर द फॉलोइंग फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी. विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोविजन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया is fulfilled by the National Social Assistance Program launched by the government. अब National Social Assistance, social welfare कौन करता है, DPSP, that is option 3. Article number
question number 64. Under the Constitution of India, which of the following is not a fundamental duty? Number 1, right to vote in public election is not a fundamental duty. Rest of these three, to develop a scientific temper, to safeguard public property, to abide by the Constitution and to respect its ideals. These are the fundamental duties in the part 4A. Article number 51A, added by the Constitutional Amendment 1944 in 1978. Okay. So that's all for this video, and thank you very much for watching it.